लेट्स मेक अ कवा फॉर कोल्ड एंड कफ। तो मुझे कोल्ड एंड कफ चल रहा था तो मम्मा ने बोला कि चलो आज ना मैं तुम्हें एक कावा बना के देती हूँ। तो भाई इस कावे में ना सिंपल कुछ इंग्रेडिएंट्स हैं, जिसमें पड़ेगी सब्ज़ पत्ती। इसके अलावा जो है अदरक चाहिए, लौंग चाहिए, दालचीनी चाहिए। ये सब जो है ना थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी मैंने बता दी उतनी लेनी है। यहाँ ना पानी की क्वांटिटी डबल रखनी है, यानी अगर मैं 1 कप बना रही हूँ तो मैंने 2 कप पानी डालना है और उसको अच्छे तरीके से बॉईल करना है। सिंपल सा कावा है, काफ़ी यमी भी होता है। आप इसको जो मैंने चीनी वगैरह कुछ ऐड नहीं की, बस लास्ट में हनी ऐड कर ली थी। आप अपनी मर्ज़ी, आप बीच में गुड़ डाल लें, कुछ भी डाल लें। काफ़ी मज़े का बनता है। टेस्ट वाइज आप अपने बच्चों को भी दे सकते हैं, बड़े भी पी सकते हैं। तो मेरे लिए तो ये काफ़ी अच्छा है।